हाय एवरीवन, नमस्ते। मैं हूं सपना और आप सभी को स्वागत है सपना's रन्ना पार्टी में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। इससे मेरा नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिल जाएगा। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, तो चलिए बना लेते हैं। और ये काढ़ा पाउडर बनाने का प्रोसेस का वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स है वाटर, काढ़ा पाउडर और जगेरी की जगह हनी भी यूज़ कर सकते हैं। अभी यहाँ पे पानी ले लेंगे। यहाँ पे मैंने कॉफ़ी मग में पानी ऐड किया हो। वाटर बॉईल होने के बाद ही काढ़ा पाउडर ऐड कर देंगे। 1 कॉफ़ी मग वाटर के लिए यहाँ पे काढ़ा पाउडर ऐड करेंगे, छोटा सा 1 स्पून। ये बॉईल हो गया तो अभी गैस बंद कर देंगे। गैस को बंद करके जागीरी ऐड करेंगे। यहाँ पे जागीरी ऐड किया हो 1 कॉफ़ी मग के लिए 1 टेबल स्पून। अभी इसको एक कप में सर्व कर लेंगे। ये काढ़ा इम्यूनिटी बूस्टर है और कोल्ड काफ के लिए भी ये बहुत अच्छे है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।